हेलो फ्रेंड्स, आज मैं कच्चे केले की डबल रेसिपी बता रही हूँ। एक तो केले के कोफ्ते और एक मसाले वाले केले की सब्जी, फ्राई फ्राई केले की सब्जी। सबसे पहले मैं कोफ्ता बनाती हूँ। मैं कढ़ाई गर्म कर दे रही हूँ, इसमें तेल डाल दे रही हूँ। जब तक तेल गर्म हो रहे हैं, ये मैंने 3 केले उबाल के रखा था। अब मैं इसे मैश कर देती हूँ। केला बहुत ज्यादा भी नहीं उबला हुआ है, सही है। अगर गीला हो जाए तब बेसन डाल दो, ऐसे जरूरत नहीं है, क्योंकि ये एकदम परफेक्ट है। मैंने काफी अच्छे से इसे मैश कर दिया। अब इसमें छोटे छोटे प्याज के टुकड़े, हरी मिर्च और धनिया है, और मैं अदरक डाल दे रही हूँ। अदरक घिस दे रही हूँ। मैं ये डाल दे रही हूँ प्याज, हरी मिर्च और धनिया पत्ता। इसमें डाल दिया हल्दी, हल्दी पाउडर डाल दिए, मिर्च पाउडर, नमक, काली मिर्च पाउडर, ये देखो इतने अच्छे से मैश हो गए। ये गीले नहीं हुए, इसलिए बेसन की जरूरत नहीं है या मैदे की। तेल भी गरम हो गए हैं। अब मैं इसे गोल गोल बड़े बड़े कोफ्ते डाल देंगे। जब तक ये फ्राई हो रहे हैं, मैं आपको ये बता रही हूँ कच्चे केले की सब्जी, फ्राई सब्जी। मैंने ये काट के रखा है।
ये देखो ऐसे है, लंबा लंबा इस तरह से काटना है। मैंने 2 केले के काट के रखा है। जब तक कोफ्ता फ्राई हो रहे हैं, अब इसमें मैं मसाले डाल रही हूँ। एक चम्मच लहसुन, हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दे रही हूँ। जब ये फ्राई हो जाएंगे तो ऊपर से चाट मसाला, काली मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। ये देखो ऐसे कर दिए। ये कोफ्ता अच्छी तरह से फ्राई हो रहे हैं। अब मैं इस तवे में उसे फ्राई करूंगी। तवा गरम कर दी हूँ, तेल डाल दी हूँ। जब तक तेल गर्म हो रहे हैं मैं इसे निकाल दूँ। ये कोफ्ता तैयार है। इसे ऐसे भी खा सकते हैं। अब वो तेल गरम हो गए हैं, इसमें मैं डाल दी हूँ। देखो ऐसे ऐसे डाल दूंगी। ये वेजिटेरियन खाना है, जैसे फिश बनते हैं नॉन वेज में, इस तरह से ये केले की बना है। जिस तरह से फिश फ्राई करते हैं वैसे ही केले को फ्राई कर दिए।
वो कितने अच्छे फ्राई हो रहे हैं केले, कच्चे केले। ऐसे हैं, फुल्के के साथ खाओ, रोटी के साथ अच्छे लगेंगे। दोनों काम एक साथ हो रहे हैं, केले के अलग अलग वैरायटी हो गए। ये देखो, ये फ्राई हो रहे हैं, इसे मैं और डाल दी हूँ। अब ये कोफ्ते भी फ्राई हो गए हैं। ये हो गए कोफ्ते, ये फ्राई केले। अब मैं ग्रेवी बना रही हूँ। और ये ग्रेवी दोनों में चल जाएंगे। अगर आपको ग्रेवी इसके साथ खाना है तो अब ये भी डाल सकते हो और कोफ्ते भी डाल सकते हो। मैं ग्रेवी बना रही हूँ। पहले जीरा डाल दिए, लाल मिर्च और एक खड़ी लाल मिर्च, प्याज, ये भी हो रहे हैं। ये देखिए डाल दी। मैं अदरक डाल दी हूँ इसकी ग्रेवी में। प्याज डाल दिए, ब्राउन हो गए।
मैंने ग्रेवी बना दिया, इसमें सारे मसाले डाल दिए, हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर। अब आप इसे, ग्रेवी बन गए हैं, कोफ्ता डाल सकते हैं। ऐसे खाइए या कोफ्ते डाल के खाइए। ये बन गए आपके कोफ्ते। और इसको जो मैंने फ्राई मसाला बनाया है, इसमें ऊपर से चाट मसाला डाल देती हूँ। ये देखो, और काली मिर्च पाउडर भी डाल दो। और इसे भी ग्रेवी में डाल सकते हैं, और इसी ग्रेवी में डाल सकते हैं। देखो, ऐसे डाल दिया। अब जिस तरह का खाना है आप खाओ। थैंक यू।